एक रेगिस्तान में एक ही अकेला गुलाब का फूल खिला था। वह बड़ा सुंदर था। उसे अपनी सुंदरता पर बड़ा अभिमान था। वह अपनी सुंदरता पर बड़ा घमंड करता था। लेकिन उसके ठीक बगल में साथ ही एक नागफनी का पौधा भी उगा था। वह बहुत ही ज़्यादा कांटों से भरा और काफ़ी सख्त था। गुलाब का वह फूल बहुत ही सुंदर था। उसकी पंखुड़ियाँ भी बहुत मुलायम थी। वह फूल हमेशा ही उस नागफनी के पौधे को खरी खोटी सुनाता रहता और उसे अपमानित करता था। गुलाब, अरे ओ पौधे, तू बड़ा ही निर्लज्ज है। मैं यहाँ इतना सुंदर गुलाब का फूल खिला हुआ हूँ और तू इतना कांटों भरा पौधा, मेरे साथ यहाँ उगकर तूने मेरा अपमान किया है। नागफनी का पौधा उसकी ये बातें सुनकर चुप रहा करता था। वह उसकी बातों पे ज़्यादा पलटकर जवाब तो नहीं देता था, लेकिन उसे उस फूल की बातें बहुत कड़वी लगती थी। गुलाब का फूल उसे हमेशा ही ऐसी कड़वी बातें कहता, लेकिन नागफनी का पौधा उसकी बातों पर कोई जवाब नहीं देता था। परंतु उसे भी गुलाब के फूल की बातों पर बुरा लगता था। वह भी कभी कभी फूल की बातों से प्रभावित होकर यही सोचता रहता कि वह कितना बदसूरत है। फूल, रहने दे पौधे, तू कभी भी मेरे तरह नहीं बन सकता। तुझे तो कोई पसंद भी नहीं करता और मेरे साथ तेरे होने के कारण अब कोई मेरे पास भी नहीं आना चाहता। तेरे साथ होने से मेरी शोभा भी कम हो गई है। गुलाब का फूल उस नागफनी के पौधे को अपमानित करने का एक भी मौका नहीं छोड़ता था। एक बार उस रेगिस्तान में भयंकर अकाल पड़ गया। उस रेगिस्तान में कई वर्षों तक वर्षा नहीं हुई। वहां पर सूखा पड़ गया। गुलाब की पंखुड़ियां और पत्ते सूखने लगे। वह मरने की स्थिति में पहुंच गया। पानी ना मिलने के कारण वह तड़पने लगा। तभी उसने देखा कि एक चिड़िया नागफनी के पौधे से चोंच मारकर पानी पी रही थी। गुलाब का फूल मरने की स्थिति तक आ पहुंचा था। अतः उसने नागफनी के पौधे से ही सहायता मांग ली। गुलाब, अरे नागफनी, मुझे भी बहुत प्यास लगी है। मुझे भी थोड़ा पानी दे, अन्यथा मेरी मृत्यु हो जाएगी। नागफनी का वह पौधा भी बड़ा दयालु था। उसने बिना किसी क्रोध भावना के गुलाब की सहायता कर दी और उसे भी पानी दे दिया। गुलाब अपने किए गए स्वभाव पर बड़ा शर्मिंदा हुआ। उसे अपनी भूल का आभास हुआ और उसने नागफनी के पौधे से माफ़ी मांग ली। फूल, नागफनी, मुझे माफ कर देना। मैं अपने घमंड में अंधा हो गया था। गुलाब को अपनी भूल का आभास हुआ और नागफनी के पौधे ने भी उसे माफ़ कर दिया।